दोस्तों राजस्थान मौसम समाचार में आपका स्वागत है। दोस्तों राजस्थान मौसम से जुड़ी अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक कर दीजिए। दोस्तों मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले 24-48 घंटों में राजस्थान की प्रत्येक जिले में भयंकर बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने राजस्थान के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि राजस्थान के पूर्वी पश्चिम जिलों में भयंकर बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले 1 से 2 हफ्तों में राजस्थान मानसून और सक्रिय होगा, जिससे राजस्थान के पूर्वी पश्चिमी और दक्षिणी जिलों में भयंकर बारिश देखने को मिलेगी। दोस्तों मौसम विभाग का कहना है कि राजस्थान के पूर्वी जिले भरतपुर, अलवर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा में भारी बारिश की चेतावनी है। मौसम विभाग ने इन जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले 2 हफ्तों में राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी जिलों में इतनी भयंकर बरसात होगी जो आज तक किसी ने नहीं देखी होगी। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार बंगाल की खाड़ी और गुजरात के ऊपर एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है, जिससे राजस्थान के दक्षिणी और पूर्वी जिलों में भयंकर बरसात की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। मौसम विभाग का कहना है कि दक्षिणी राजस्थान के कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ और भीलवाड़ा में भयंकर बारिश देखने को मिल सकती है। अगर बात राजधानी जयपुर करें तो राजधानी जयपुर में भी मौसम विभाग ने हल्की से मध्यम बारिश के साथ तेज बारिश की आशंका जताई है। यहाँ पर वज्रपात की भी आशंका मौसम विभाग ने व्यक्त की है। साथ ही पश्चिमी राजस्थान के जिले जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, जालौर, सोई और नागौर में भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की। दोस्तों मौसम विभाग ने आने वाले 1 हफ्तों में राजस्थान के प्रत्येक जिले में भयंकर बारिश की चेतावनी जारी की है।